घर में बहुत अच्छी एक दवा है एलोवेरा। उसको घी कुआर कहते हैं, घृत कुमारी कहते हैं, एलोवेरा कहते हैं। इसका पत्ता काटो थोड़ा सा इतना और उसको चाकू छील दो, उसका छिलका उतारो तो उसमें से रस निकलेगा टपक टपक। वो रस कान में डालो तो कान की बहुत सारी बीमारियों में अद्भुत काम करता। कई बार मैंने ये करके देखा कि कान में बहुत तेज दर्द हो रहा है, बस 2 बूंद डाला एलोवेरा का, दर्द 2 मिनट में गायब। इतनी बढ़िया दवा। वैसे तो एलोवेरा कई बीमारियों में काम आती है, हम अगर उसी का वर्णन करने लगे तो कई घंटे निकल जाएंगे उसमें, लेकिन ये सामान्य रूप में इतनी अच्छी दवाएं घर में हमारे हैं। सिर दर्द हो जाए, माइग्रेन हो, तो आप गाय का घी हल्का गर्म करके नाक में 1-1 बूंद डाल के सो जाओ, सिर दर्द, माइग्रेन सब ठीक होगा। नाक से खून आता है बार बार, तो गाय का घी नाक में डालो। नाक बंद हो जाता है, सांस नहीं ले पाते, तो गाय का घी नाक में डालो। कई बार नाक से जाती है रात को सोते समय खर्राटे, तो गाय का घी नाक में डालो, ठीक होगा। बहुत अद्भुत है ये गाय के शरीर से तो जो आता है सब दवा है। मूत्र हो, उसका दूध हो, उसका घी हो, उसका मक्खन हो, उसका गोबर हो, सब औषधि है। इसलिए आप ये अपने घरों के आसपास जो कुछ उपलब्ध भगवान ने करा रखा है, इसकी दवाओं का उपयोग करो। दोस्तों, सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें। और हाँ, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करना ना भूलें।